खांसी भैया तो फिर वो क्या है तो? अरे देख जुखाम हाँ अपन ने बुंदेलखंड कह दो खंड मान लिया। अरे बिल्कुल। और देख जुखाम ने जीना कह दो हराम। अरे खांसी तेने तो दे दिया। अरे देख तो जुखाम और दस्त तो दो जा हम काट के कंजन की लेटेंगे भागे हुई हमको जो वाला गई हुई है वो लगाई हुई है परेशान हो गए आओ आई हम कब मार डे उन्हें कई तो मार गए कई तो ले गए कर अपन आओ अफाएगा भगवान साग में तो। अरे आपकी तो आनंद आनंद आगो पेड़ के में नहीं आ तो आनंद अब है आनंद देख चीन में अपन परेशान होने लगी थी। परेशान होने लगी थी तीन या तीन तो ते खा गई। अच्छा अपन इतने देख महीना तो होगा कुल दिन होगा कुल दिन महीना डेढ़ होगा हाँ सो इतने तो देख आत यम आए गए अपन हाँ जो करने बुंदेलखंड में कहीं कहीं बचना न चाहिए बस तो जोग तो मोरा पिलाना है जोग है पिलान और जोग पिलाना है इसे तो फिर मैं मिल जो अभी लेटेंगे हाथी तो भराई गई हाँ आये हमका खेत ना बचे हम लाद धावे जगह न रहे बाय भी न कहिया न मिले शमशान घाट पूरे भाई जी भाई जी आए अपन हाँ ये काम करो हाँ देख लो जितने सही हो गए हंसी खेला जाना भी। अरे अब खांसी हाँ नहीं जाना अरे अब जुकाम हाँ भी नहीं जाना हाँ अच्छा टू देता अपन ऐसा ही हम अपन यहाँ कोकी विद्या चाहिए उन्ना और भी कम पाए जी हम ऐसा ही तो चल ले चल तो फिर कह है मैं जा चूदी मैया जा खाई दे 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 अरे अरे गिरो गया जो तो तीन ही होई भाव ये सो तो होते नहीं भाई खंड में तो बिलाते। अरे तमन्ने कितो पैसा को बुंदेलखंड में जुखाम हाँ भैया जी नहीं में तो इनने बुंदेलखंड में पूरा का तमाम अरे कन्या की के देखो तो धुआं उड़वा दे जा लेकिन अब इनको धुआं हम इन्होंने कन्या की तो बारात लौटा नहीं बारात है देख तो कन्या की तो मेकअप नहीं हो पाती मेकअप बिल्कुल बच गए तो हाँ जो अरे लगा तो बॉटल लगा बॉटल लगा हम भागे जाए अरे फांसी तेरे मुँह अच्छे से लगाई थी फांसी उल्टी दस्त इन्हें करो बाल्टी रख ली हमने के पूरी बहा देखो तो बच्चा दवाई दवाई न बढ़ाओगे मैं कुआ को पानी बढ़ाता हूँ नहीं कुआ को पानी न बढ़ाओगे लेकिन क्या है कि भैया अपने तो गाँव में डांकता है तो बच गए जाओ सिटिंग में कौन तक पढ़ाने दे भैया तक हम पढ़ाई नहीं और पुलिस सलेक्शन लगते हम सूजी आ जाती है ऐसे मुँह से अरे हम क्या बेट तो नहीं बना कही देना हम लोग तो जाकर अपने गाँव में है तो सही हो गए और इनकी तो कहो इनकी सकाल पे लगा तो यहाँ सो है अरे तुम क्या बताओ हमारे दिल से पूछो और इतने समय से पूछो ये तरीके से भटा भाई इस इलाका वाला के मोबाइल को सूख जाए को दाल नहीं बची दाल कहीं पसीना हम लोग चलो भाई छीना बैठ भाग जाना पहला सा धन जाने अब तो भाग गए ना बिल्कुल सुनो देखो तो इतने सिलाका वाले को का दो खातो इन्हें बता इनको दोष है तो इनमें का दोष है देखो तो जी इतने सिलाका वाले की गाल कुचा बिल्कुल से मुँह जाएगा देखो तो इन्हें अपने मन से सहम नहीं आ गया बताओ तो ऐसा का जुखाम अब मन है नन्ना चढ़ा बाटा चढ़ा लगा देखो तो कौन से कब तुमने जाओ तो बताओ पहले और कैसे हो तुमने पेड़ कीने दो है पहले जाओ बताओ देखो
और तो जो हम चीन से हैं। चीन से आए पहुंचा, हमें महामारी ने पहुंचाओ। कीने महामारी ने महामारी ने माता अरे वो हमने का दो चार अबे ठेकिया। वो अबे हमने ये तो उन्हें बड़े बाबा हम मोती हैं। अबे उन्हें कैसे आई है उन्हें ट्रेन से हम ना आए थे। अच्छा उन्हें हवाई जहाज से अरे ऊपर से उड़ के हम लोगों ने पहले ऊपर से उड़ के। अब क्या सकाई चीज से तो बच ही गए हैं, उनसे कैसे बचे फिर? अरे तो गमला खा, हमने वैक्सीन मंगवाई है विदेशन से। वैक्सीन है है आओ तो सही 4,000 करोड़ मंगवा नहीं तो ऐसा करो भाई वैक्सीन। इनको जल्दी विदा कर दो। अब वो महामारी आ जाए तो जो मैंने किराना तुम विदा ना कहो सो हमें कहा करने अरे तुम्हारी विदा काई जामो करने काई जामो। अरे इन्हें आयल उधाव हो तो ना हम आलो भाई तो रो भाई मूड घाने पोते हम तो। अरे सुनो हमें खोई नहीं है, कोई हम ही है खोई तो है तुम्हारा बुंदेलखंड की आगमन है। अरे बहुत सुनो, अति को अंत हुआ। अरे भैया इन्हें किराने से कहो से गाँव तो से हमने गरीब खतों कहो पैसा अरे तुमने बड़े न कहो देखो तो इलाका की आँखें नहीं बची है उतनी। तो इन्हें तो बेफालतू के मारवाया तुम सुनो भैया तुमने काम पैसों ने तो भूल कहीं क्या मो करो तैसे नंतर सुनो भैया जे भी संग लेके जाओ दादे भाई क्या दूसरे दादे भैया डॉक्टर साहब दादे तब तुम ले लो विदित हुआ है। अरे तुम कहीं क्या मो कहो जा तुम तो चलो यार पानी भैया तुम्हारी पिता हो रहा मैं हाँ इन्हें अंदाज लग जे। अरे अंदाज पहुंचाया अपन वो है। लग गए चलो चलो मैं कहीं क्या मो चलो ताई चलो मैया भगा चलो महामारी चलो देखो चलो सीधे भगा चलो मैया दे दो सीधो सीधे दे दो। चलो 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 मैया जाओ अपने विदेश अपनी चले जाओ जाओ मैया भज्जा जो खोम तो चल भैया खोसी चल तो चले चले तो बच गए प्राण बेच जाने महामारी आओ अपनो काम तो सो होगा होगा अब भेजाने अब बेच जाने चलता चले चले।